अगर आपके पास ओप्पो X8 सीरीज़ का कोई सा भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप बैकग्राउंड नॉइज़ की प्रॉब्लम को फिक्स कैसे कर सकते हैं। किसी से भी आप बात करते हैं, बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा नॉइज़ अगर आपके आती है, बार बार आवाज़ आप बात नहीं कर पाते हो, इतनी आवाज़ शोर आता है बैकग्राउंड से, पूरी वॉइस आप क्लियर कर सकते हैं डायरेक्ट। एक सेटिंग बस आपको अपने फ़ोन में करनी है। सेटिंग्स के ऑप्शन पे जाएंगे तो स्क्रॉल करने पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ से स्वाइप डाउन करते हैं तो आपको क्लियर वॉइस का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेंगे। जब ये ऑफ होता है तो कुछ इस टाइप से आप देख सकते हैं बैकग्राउंड में कितना शोर आ रहा है। जैसे ही आप क्लियर वॉइस को ऑन करते हैं तो बैकग्राउंड की आपकी सारी जितनी भी नॉइस होती है वो रिड्यूस हो जाती है। फ़र्क आप देख सकते हैं। तो इसको आप ऑन कर देंगे यहाँ से, तो जितनी भी आपकी बैकग्राउंड नॉइस होगी पूरी फ़िल्टर हो जाएगी जब भी आप कॉल पे होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।